एक बार की बात है। एक हरे रंग का तोता और एक सफेद कबूतर पेड़ पर साथ रहते थे। तोता रोज मीठे फल लाता और कबूतर उसके साथ बांटकर खाता। एक दिन तेज बारिश में कबूतर का घोंसला टूट गया। तोते ने उसे अपने घोंसले में जगह दी। दोनों ने मिलकर नया घर बनाया। तब से वो हर सुख दुख में साथ रहने लगे। सीख: सच्ची दोस्ती मुश्किल वक्त में साथ देती है।